ਪਾਈ ਕਪਿੰਦ ਪਏ ਪਛਤ ਜੁਤ ਮਨ ਹੋ ਗਿਰਿ ਹਰਿ ਬਿਰਾਮ ਤਬ ਕਿਨਹ ਪਇਆ ਸਗੁਣ ਭਏ ਸੁੰਦਰ ਸੁਪਨਾ ਸਾਸੁ ਸਕਲ ਮੰਗਲ ਮਨ ਕੀ ਸਾਸੁ ਭਯਾਨ ਸੁਨਿ ਯਾਨਿ ਪ੍ਰਭੁ ਭਯਾਨ ਜਾਣਾ ਬੈਦੇ ਹਰ ਕੀ ਬਾਮ ਅੰਗ ਜਨ ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਜੋ ਸਗੁਣ ਜਾਨ ਕੀ ਹੋਈ ਅਸਗੁਣ ਭਏ ਹੁਣ ਰਾਮੀ ਸੋ ਸਦਾ ਕਟਕ ਕੋ ਬਰਨੀ ਪਾਰ ਕਰ ਗਈ ਬਾਨਰ ਬਾਲ ਨਖ ਆਯੁਦ ਗਿਰਿ ਪਾਦ ਪਦਾਰੀ ਚਲੇ ਗਗਨ ਮਹੀ ਹੇ ਹਰਿ ਨਾਦ ਕਪਿ ਕਰਹੀ ਡਗਮਗਾਇ ਦੀ ਗਜ ਜੀ ਕਰ ਕੀ ਕਰਹੀ ਦੀ ਗਜ ਤੋ ਮਹੀ ਗਿਰਿ ਲੋਲ ਸਾਗ ਹਰ ਬਰੇ ਮਨ ਹਰਸ ਸਬ ਗੰਧਰ ਬਸੁਰ ਮੁਨਿ ਨਾਦ ਕਿੰਨਰ ਸੁਖਤ ਕਟਹਿ ਮਰ ਕਟ ਦਿਕਟ ਬਟ ਬਹੁ ਕੋਟਿ ਕੋਟਿ ਗਾਵਹਿ ਜੈ ਰਾਮ ਪ੍ਰਬਲ ਪ੍ਰਤਾਪ ਕੋ ਸਲ ਨਾਦ ਗੁਣ ਗਨ ਗਾਵਹਿ ਸਹੀ ਸਕਨ ਬਾਰ ਅਹਿਪਤਿ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੋਹਿ ਯਹ ਰਤਨ ਪੁਨਿ ਕਮਟ ਤੋਰ ਸੋ ਕਿਮਿ ਸੋ ਰਘੁ ਵੀਰ ਰੁਧਿਰ ਪ੍ਰਯਾਨ ਪ੍ਰਾਸਿਤਿ ਗਮਿ ਪਰਮ ਸੁਭਾਵਨਿ ਜਨੁ ਕਮਟ ਕਰ ਪਰ ਸਰ ਪ੍ਰਾਜ ਸੁਨਿ ਗਿਤ ਅਭਿਚਰ ਜਨੁ ਕਮਠ ਕਰ ਪਰ ਸਰ ਪਰਾਜ ਸੁਨਿ ਗਿਤ ਅਭਿਚਲ ਪਾਵਨੀ ਕਪਿਪਤਿ ਨੇ ਕਿ ਬੁਲਾਏ ਆਏ ਜੂਤ ਜੂਤ ਕਪਿਪਤਿ ਅਰਥਾਤ ਸੁਗਰੀਵ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਸਭ ਇਕੱਤ੍ਰਿਤ ਹੋ ਜਾਏ ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਜੂਤ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਨਾਨਾ ਅਤੁਲ ਨਾਨਾ ਵਰਣ ਅਤੁਲ ਬਲ ਬਾਨਰ ਬਾਲ ਬਲ ਰਿਛ ਬਾਨਰ ਸਭੀ ਕੀ ਸੈਨਾ ਛੋਟੇ ਬੜੇ ਅਨੇਕ ਕਕਸ਼ਾ ਵਾਲੇ ਇਕੱਤ੍ਰਿਤ ਹੋ ਜਾਏ ਪ੍ਰਭੂ ਕੇ ਚਰਨ ਮੇਂ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਤੇ ਹੈ ਔਰ ਸਭ ਲੋਕ ਨੇ ਗਰਜਨਾ ਕੀ ਗਰਜ ਹੀ ਬਾਲੂ ਮਹਾਬਲ ਕੀ ਸਨ ਬਾਲੂ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਦੇਖ ਰਾਮ ਸਕਲ ਕਪਿ ਸੈਨਾ ਚਿਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਰਾਜੀਵ ਨੇ ਯਹ ਇੱਕ ਕਿਰਪਾ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਰ ਬਤਾਇਆ ਚਿਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਰਾਜੀਵ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਰਾਜੀਵ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰ ਕੋਈ ਬੜੇ ਵਿਅਕਤੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਆਤੇ ਸੰਤ ਆਤੇ ਮਹੰਤ ਆਤੇ ਪੂਜੀ ਆਤੇ ਤੋ ਹਮ ਉਸਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੇ ਲਿਏ ਜਾਤੇ ਤੋ ਦਰਸ਼ਨ ਸੇ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਮਹਾਪੁਰਸ਼ੋ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਸੇ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤੋ ਬੋਲੇ ਹਮ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਪਾਤੇ ਉਸਕੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਮਿਲ ਜਾ ਪਾਤੇ ਮਗਰ ਫਿਰ ਵੀ ਹਮੇਂ ਮਜ਼ਾ ਆਤਾ ਹੈ ਆਨੰਦ ਆਤਾ ਹੈ ਇਹ ਮਜ਼ਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਭਾਸ਼ਾ ਮੈਂ ਬੋਡੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਸੈਰਾਟੋਨਿਨ ਨਾਮ ਦਾ ਕੈਮੀਕਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤੋ ਮਜ਼ਾ ਆਤਾ ਹੈ ਆਨੰਦ ਕੀ ਅਨੁਭੂਤੀ ਤੋ ਸੈਰਾਟੋਨਿਨ ਤੋ ਯਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਰਾਮ ਨੇ ਪੂਰੀ ਸੈਨਾ ਕੇ ਉੱਪਰ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀਪਾਤ ਕੀਆ ਚਿਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਰਾਜੀਵ ਨੇ ਨਾ ਆਖੋ ਸੇ ਕਿਰਪਾ ਬਰਸਾਈ ਕਈ ਵਾਰ ਵਚਨਾ ਪੁਰਖ ਸੇ ਕਿਰਪਾ ਬਰਸਾਤੇ ਹੈ ਤੋ ਕਈ ਵਾਰ ਆਖੋ ਸੇ ਬਸ ਆਪਕੇ ਉੱਪਰ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਪੜ ਜਾਏ ਕਹਤੇ ਨਾ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਤੇਰੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਮੇਰੇ ਪਰ ਪੜ ਜਾਏ ਤੋ ਯਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਸੈਨਾ ਕੇ ਉੱਪਰ ਨੈਨੋ ਸੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀ ਹੈ ਰਾਮ ਕਿਰਪਾ ਬਲ ਬਲ ਪਾਈ ਕਪਿੰਦਾ ਜੈਸੇ ਪ੍ਰਭੂ ਰਾਮ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਘੁਮਾ ਦੀ ਜੋ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੰਦਰ ਦੇ ਉਹ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਹੋ ਗਏ ਰਾਮ ਕਿਰਪਾ ਬਲ ਪਾਈ ਕਪਿੰਦਾ ਜੈਸੇ ਕਿਰਪਾ ਰੂਪੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਮਿਲ ਗਈ ਤੋ ਸਭ ਮੇਂ ਬਲ ਆ ਗਿਆ ਜੋਮ ਆ ਗਿਆ ਭਏ ਪਛ ਜੁਤ ਮਨਹੁ ਗਿਰਿੰਦਾ ਜੈਸੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਰਾਕਸ਼ਸ ਕੋ ਮਾਰਨੇ ਵਾਲੇ ਗਿਰੀ ਸਮਾਨ ਇਹ ਸਭ ਬਾਨਰ ਭਾਲੂ ਹੋ ਐਸਾ ਉਨਕੋ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਣੇ ਲਗਾ
और व्यक्ति बड़ा कब बनता है? जब प्रभु की कृपा दृष्टि मिलती है। हम गाते हैं कि मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा, करता नहीं मैं कुछ भी, सब काम हो रहा। सुंदरकांड इतना सटीक है कि आपको समकालीन लगता है कि हमारे लिए लिखा गया, और कभी भी आप उसका पाठ करें तो लगता है कि मेरे लिए लिखा गया। यहां प्रभु ने कृपा दृष्टि दी, कृपा दृष्टि की सब बलवान हुए। हर्ष राम तब किन्न पया, बल आया तो आनंद आया, और यहां अभिमान नहीं आया, प्रभु का चरण याद आया, क्योंकि कृपा की शक्ति है, और कृपा की शक्ति जब आती है तो व्यक्ति प्रभु का आश्रय करता है। बाकी परभारी शक्ति आती है तो प्रभु का आश्रय नहीं करता है, फिर उसको जगाना पड़ता है, मैं कहां पर हूं, तू भाई होटल में सोया हुआ था। वो शक्ति अलग है। तुमसे संसार में भांति भांति के लोग साथ, एक करोड़ों देता है नम्बर एक तांबिया ना तीर, एक को आप ढूंढने निकलो सब पूरी दुनिया में आपको मिलेगा नहीं, और एक पेनी में तीन मिलता है। यदि व्यक्ति की बात है तो एक पेनी का 10 मिलता है, ले जाओ, उसको कोई लेने को राजी नहीं, और जो अच्छे हैं वो आज मिलते नहीं। हर्ष राम तब किन्न भयाना, सगुन भये सुंदर शुभ नाम, उनको सुकून हुआ। यहां सुकून की बात हो रही है। कई बार लोग क्या करते हैं, जाना है चाय का नाम लिया कि आप सुकून हो गए, चाय पी के जाओ, नहीं तो फिर बैठ के जाओ। आगे निकला तो बिल्ली ने रास्ता काट लिया, वापस आओ। ये सुकून और अपसुकून में ट्रेन चुप जाता है, दूसरी का अनेक प्रकार की परंपरा है, मगर यहां तुलसी है। तुलसी ने सुकून परंपरा का खंडन किया कि यदि आप राहु काल में भी निकले कोई दिक्कत नहीं है, कितना भी समय काल में निकले, काल देखने की शुकन देखने की तब जरूरत है जब आप गलत करने के लिए निकलते हो, अच्छा करने के लिए निकलते हो तो आपको मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है। जासु सकल मंगलमय कीति तासु पयान सुगुन यह रीति। आप मंगल के लिए जा रहे हो तो आपको सब मुहूर्त मंगल है, या तो मंगल मुहूर्त है इसलिए तो आपको मंगल याद आ रहा है। प्रभु की पया में जाना बैठे ही फर की बाम अंग जन्म तरंती। यहां भगवती सीता के वामांग फरका फरका में समझे फरकना दाहिना अंग, घना लोगों के आंख डाबिया फरके तो लाभ था, लेफ्ट आए फरकती है तो लाभ होता है, मगर मैं कहता हूं फरकने बाद बंद हो जाए तो फरकना शुरू रहता है तो आपके खर्चा होता है। ये सुकून है, मगर आप जहां तक समझो वहां तक पूरा दिन फरकते रहे तो सुकून मत मानना, आप सुकून है। भगवान को मानो, भगवान के भगत को मानो, मगर अंधश्रद्धा में मत पड़ो। श्रद्धा बहुत बड़ी चीज है, आपको भगवान तक पहुंचा देगी। भगवान ही शंकर बंदे शंकर तक पहुंचा देगी, मगर श्रद्धा अंध बनेगी तो आप बड़े शिखर से आपको नीचे डाल देंगे, खाई में डाल देंगे। तो श्रद्धा का आश्रय करें। यहां प्रभु पयान जाना बैठे ही फर की बाम अभिचंदन थे। जो जो सगुन जानकी हुई, जैसे जानकी अम्बा को सीता अम्बा को सुगुन हुआ, उसी प्रकार प्रभु बोले
तुलसी बोले असगुन भय रावण सोई। वैसे रावण को अपशुकन भी हुआ मगर व्यक्ति अपशुकन समझता नहीं, प्रभु इशारा करता है दाखला तरीके के बाल सफेद होने लगता है, वो एक इशारा है ए, योर टिकट इज कंफर्म। सो यू आर इन क्यू, फिर ये तोड़ देते हैं, तोड़ कर नहीं उठा लेते आहिस्ता आहिस्ता वन बाय वन, तो उनको के दांतों का कुछ कमी है क्या, बाल और दांत क्यों ले लेते भगवान, क्या बाल उसके पास कम है क्या, छपाचट हो जाता है, दांत ले लेते क्यों नहीं, उस अवस्था खाने की नहीं है, प्रभु के भजन की है। जो अवस्था है ना अंतिम पिछली अवस्था है वो भोजन की नहीं है, भजन की है। मगर हम लोग ज्यादा से ज्यादा भोजन में अपना विश्वास रखते हैं, भजन में कम रखते हैं। आपको भजन करना है तो भी भोजन तो रखना पड़ेगा, फिर हमारे यहाँ एक जगह पे कथा थी तो क्या हुआ था, कहाँ पर एक जगह हुआ था कि पहले भोजन फिर बाद में कथा, ये तो हमारा फैमिली कथा है, ये फैमिली कथा है, आपको अनिता मत मुझे तो बातें करता हूँ या मुझे बहुत छूट मिल जाती है। तो वो 300-400 रेगुलर आते थे, उस दिन अर्ली हुआ तो काफी लोग आए, मैं भी जरा जल्दी चला गया था तो मुझे लगा कि आज आनंद आएगा, श्रोता बढ़ते ना तो थोड़ा माहौल बनता है, वो मजा आता है, 200-400 हमारे तो सुनने वाले पकड़ में आते हैं तो हमको और मजा आता है। जैसे खाना संपन्न हुआ पहले दिन जितने थे उतने भी आधे हो गए, तो मैंने सोचा कि उनको प्रभु प्रसाद मिल गया, प्रसाद की जरूरत है, कोई कानों से लेता है कोई मुख से लेता है, कोई आंखों से लेता है कोई कानों से लेता है कोई मुंह से लेता है। यह कथा होती है तो पहले आंखों से भगवान का दर्शन कर लेते हैं तो दर्शन में भी प्रसाद मिल गया वो निकल गया, कोई और आया आंखों से दर्शन किया आपके नीचे मुख है मुख से प्रसाद ले लिया निकल गया। एक कालम विकालम्बा त्रिकालम्बा, भागशाली है वो जो दर्शन भी कर सकता है भोजन भी पा सकता है और कर्णों से सुन भी सकता है। तो सबकी महिमा है, खाने का बहुत महिमा है, और हम जीते किस के लिए, जय हो। यहाँ रावण को अपशगुन हुए चलाकट को बरने पारा गंद ही बानन भान पारा नख आयुध गिरी पाद पधारी। वानर के नख जैसे बड़े बड़े आयुध हो ऐसे होने लगे, बड़े बड़े गिर के ऊपर वानर और भालू पैर पछाड़ने लगे हाथ पछाड़ने लगे। चले गगन में ही इच्छाधारी, इच्छाधारी बगन बनकर गगन में विहार कर उड़ने लगे। और जिसके ऊपर राम की कृपा ऐसा उड़ता है, अब बोलता है बहुत उड़ रहा है, वो उड़ने का प्रभु राम की कृपा, और उड़ने के लिए राम की कृपा चाहिए चाहिए चाहिए, मगर जमीन के ऊपर भी आना चाहिए, बहुत उड़ते रहना अच्छी बात नहीं है। यहाँ के हरिनाथ भालू कभी कर रही डगम गई दिक्कत चिक कर रही। यहाँ जब ये बंदर बोले तो राम कार्य के लिए जा रहे थे, बोले तो यहाँ फिर उसकी आवाज को कहा कि हरिनाथ सिंह कर बिना किया, और इसकी सेना का वर्णन किया कि चिक्कर ही दिक्कत डोल महे गिर डोल सागर घर भरे, जैसे बड़ा समुद्र ऐसे उछाल हो ले रहा पानी, हमारी कथरोट में पानी हिल रहा ना ऐसे समुद्र के अंदर पूरा पानी हिल रहा हूं। देवता राजी खुशी
सूर मुनि नाग किन्नर के दुख मिटने वाले हैं। कट कट ही मर कट बिकट भट बहु कोटि कोटि निकाले। अनेक प्रकार से दांत कचकचाते हुए बांगर एक दूसरे के सामने करतब दिखाते हैं। जय राम प्रभु प्रताप कौशल नाथ गुणगन गाव। राम की जयकार राम का गुणगान। शेषनाथ सतर्क हो गया। इतनी राम सेना की धमाल मचाई कि कहीं मेरे मुख से पृथ्वी का छेड़ा छूट न जाए। सहसक नभार उदार अहिपति बार बारे मोहि। अनेक प्रकार से प्रभु की सेना समुद्र के किनारे आती है। एहि बिधि जाइ कृपा निधि उतरे सागर तीर। जहाँ तहाँ लागे खान फल बालू विपुल।